क्या आप खुश खांसी से परेशान हैं? खुश खांसी किन लोगों को होती है, स्पेशली उनमें जिनमें एलर्जी हो। अब एलर्जी जो है वो घर में मौजूद डस्ट से भी हो सकती है, कोई पेट रखा हुआ है उससे भी हो सकती है, और उसके अलावा जो है बाज़ लोग जो है फैब्रिक से, या बाज़ लोग जो है किसी स्पेशल स्मेल से एलर्जिक होते हैं। और अगर हम बात करें इंडस्ट्रीज़ की, तो बहुत से लोग ऐसी इंडस्ट्रीज़ में काम करते हैं, टेक्सटाइल वगैरह, नमक या कोई भी ऐसे मार्बल फैक्ट्री में जिससे वो एलर्जिक हो, तो उनको खुश खांसी हो सकती है। खुश खांसी जो है ये दमे की भी एक इलामत है, इसलिए जब भी आपको खुश खांसी हो डॉक्टर से रब्ता